अलेक्रेंजन इक्षाम दे या कुछ बच्चा खाने को है तो दे दो खाने बारे करे आगे तो बाहर बारे कर लेते बारे आगे तो बारे बारे आ साधु लोग हैं साधु तो सब क्यों नहीं चलता है चल जाता है कैसी चल बोल जाता नहीं चल नहीं जाएगा अरे देना है तो दे दो नहीं देना तो कोई बात नहीं है ना नहीं देना कोई बात नहीं

લેવા ઉડ્યા તરફ શેર કે બસો ગ્રામ લેવા ઉડ્યા તો મત દોડો પૂરા સંસાર છોડ દે તું હવે કામ પર લગા દે કે બાદ કરે કીધું તો કે સંસાર છોડે કોઈ બાત નહી કોઈ બાત નહી નહી હૈ તો કોઈ બાત નહી फिर भी हम साधु तो गए थे तुम्हारा भी कल्याण हो सबका कल्याण हो हमारा तो कल्याण થઈ જરા છે 2015 માં કલ્યાણ થઈ જ ગયે kuch nahi hota hai તમાર કલ્યાણ કરો ચોક દેન સારી વાત છે કોઈ વાત નહીં ચોકલાડો બલાડો આવન તો મે પડીને ડુંમકી વારી નેકાળજે બહાર માં હો કોઈ વાત નહીં કોઈ ના ખાલી દો એમાં કલ્યાણ કલ્યાણ જ જોઈએ છે ત્રણ ઘર शिक्षा मांगते नहीं मिलती तो नहीं खाते लेकिन ये पूरा गांव में पूरे गांव में गाली दी बहुत अच्छा लगा ये आखिरी मकान है गांव गाँव से थोड़ी दूर वहाँ भी गाली खा लेते हैं अरे निरंजन शिक्षादही आओ बापू आओ हाओ हाँ जय गुरु महाराज बेहो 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 बधा पधारो बधारो वेह चम से बापू को बस बढ़िया बोल बेहो मैं चाय पानी लाऊं हां ले पानी पियो बापू आराम से पियो क्यों तबियत सारी सन? बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया चाय लाओ चाय पूरे गांव में सबने गालियां दी आराम से पियो शांति से पियो तो, तो उतार कर कैसा चलता है मजा से वो ऊपर वाला सब पर देख ना भाई तुम्हारे जो साधु संतों की दया से अगले साल इससे भी बढ़िया होगा ना बापू बहुत सेवा करते हो सातु लोगों की और इतना धर्म से कहे साधु संतों ने सेवा कर पड़े बहुत अच्छा है यही नीति रखना अपने जीवन में कभी भी दुख नहीं पड़ेगा चलो बहुत खानू तैयार बापू जमीन जाओ तो बहुत अच्छा लगा है हम साधु लोग तो तीन घर पर भिक्षा मांगते हैं मिल जाती है तो ठीक है नहीं मिलती नहीं लेकिन ये पूरे गांव में घुमा बहुत बढ़िया से बढ़िया गालियाँ मेरे मेरा तो पेट ही भर गया ना बाबू खड़ी बार अवतार रह रहो गाँव में तुम्हारा घर एक बाकी रह गया था मैंने सोचा यहाँ भी गालियाँ खा लूँ लेकिन तुम्हारी कोई बात ही अलग है भाई यही नीति रखना हाँ बाबू जाओ नहीं चलिए कल्याण वस्तु पूरे गांव ने गालियां दी एक मकान अच्छा था वहां पर सब लोग अच्छे थे पूरा गांव ऐसा गलत लेकिन एक आदमी सही था भूख भी लगी है और प्यास भी लगी है यहां कुछ दिखाई देता नहीं लेकिन थकान थोड़ी ऊंची हो जाए फिर बाद में अनेक पानी यह मुझे लगता है यहाँ तालाब जैसा कुछ दिखता है क्या बात है इतना बढ़िया खाना पूरे गांव में किसी ने कुछ नहीं दिया और गांव के बाहर इतना सारा खाने को मिल गया वह मालिक तेरी क्या मर्जी है क्या जाने कुछ देखो तो सही क्या क्या पड़ा है साधु के नसीब में आहा लड्डू भी है जलेबी भी, भी है आहा सुगंध भी चालू है क्या मर्जी है मालिक तेरी बहुत बढ़िया यहाँ पानी कुछ दिखाई दे रहा है तालाब जैसा तो पहले पानी पी लूँ और बाद में खाना खा लूँ क्या बात है मेरे मालिक बहुत बढ़िया बहुत अच्छा हो जाए आज જેના ઘરે તને એને સારું સન્માન અને સત્કાર આપ્યો તો એ ઘરના અન્ય થી હું આખા ગામને ને રહ્યો છું અને એના કારણે મારે ભૂત પ્રેત અને કે જન ચૂડેલ કે જાપડી જે બનવું એ હું ખાલી જેના ઘરે આખા ગામના જે ભૂવા પોપાળા કરે છે ને એનું જે પણ કાય હું વળાવું છું અને એના પુણ્યથી હું આ દરેક પશુ પક્ષી જીવ જંતુ દરેકને એનું પોત પોતાનું જે ગુજરાન ખાવા માટે અન્ન મળી રહે છે એટલા માટે મારે ભૂત બનવું પડે છે અને આ ગામને ટકી રાખવા માટે મારે આટલું કરવું પડે છે એટલે દરેક માણસે પુણ્યનું કામ અવશ્ય કરવું જોઈએ